नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आज की हमारे मुदय 21 की ट्रेनिंग मीटिंग के ऊपर। आज का सेशन मार्जी के नाम, आज का सेशन हरदीप जी के नाम। बट बिफोर वी स्टार्ट, लेट अस नॉट फॉरगेट अवर एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड एंड कन्वे our vote of thanks for none other than Kingsley Innes, who is one single person who can be credited for all of us being here together, including Marji. So let us give a big hand to Kingsley Innes. And not the least, the second vote of thanks goes to Marji Ali Prandi, the one and the only one in the world. She is one of the best trainers, she is one of the highest earners, and she is one of the largest producers for the company, to the extent of 70% business of the company produced by none other than Marji Ali Prandi. Forget this, she in her organization she has created 1,000 millionaires in dollar terms. So for that, vote of thanks to Marji with a big clap for her. And not the least, a big huge vote of thanks to each of us to have said yes to all others, to promise to hold our hands together, move together, make it happen, and rise together. This will be something that will be exemplary and looked upon in the times to come towards this group. So with this vote of thanks, I would like to hand over the meeting to Marji in Utah without losing any time, because today's subject is very, very sensitive and typical. But before even I do that, I want to remind you about the double your points. Double your points plan, that promotion that the company has given in the kickstart meeting. So this month stands as a very special month where we have double your points for the escape, and this is an opportunity which is open for everybody. Not only this, on the top of that, iske upar Marji ne ek chota sa cherry on the cake rakha hai, which is that for every rank advancement, Marji will reward $25, regardless of the number of advancements for the individual. Agar do advancements hain, to $50. Ek advancement hai, to $25. Aap ek rank upar gaye, to $25. Do rank upar gaye, to $50. So with this, I would really like to hand over the meeting to Marji in Utah before losing any more time, and request Hardeep ji to assist her to make all of us understand by translating of what she delivers out of her wonderful mind and powerful words. Thank you, each of you. Please help me welcome Marji Ali Prandi. Thank you, Sanjeev. Thank you so much. Thank you for the beautiful way that you lead this group, reminding us to have gratitude. And thank you, Hardeep, in advance for your translation so that my words can be understood today. Hardeep. Yeah, thank you. So today's topic, today we're having a training, Monday, Wednesday, Friday. We have our business overview, business opportunity overview. And then Tuesdays and Thursdays are times when we can talk about the most relevant issues, train on how to be better leaders, better human beings. And today's topic is, how do we beat the odds during times of adversity? Hardeep? Yeah. Hardeep bol rahi hai ki hamari Monday, Wednesday, Friday ko to presentation hoti hai, lekin Tuesday, Thursday training session hai jiske andar hum bahut kuch discuss kar sakte hain. अपने आप को बेटर करने के लिए, अच्छे लीडर बनने के लिए, कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनके ऊपर डिस्कस करने के लिए,
तो आज जैसे जो आज का मौजू है या आज का जो भी क्या बोलते हैं सब्जेक्ट है वो इस चीज के ऊपर है कि आज इस एडवर्स जो पोजीशंस हैं जो एडवर्स कंडीशंस हैं उनको कैसे हम पॉजिटिव वे में लेके कैसे आगे चल सकते हैं. यस मार्ज, थैंक यू. एज यू गो थ्रू योर बिजनेस करियर देयर विल बी ऑल काइंड्स ऑफ ऑब्स्टिकल्स, देयर विल बी चैलेंजेस. Some of them will be internally motivated. They'll come from your mind, your doubts and fears, or your discontent. Or sometimes the challenges come from outside in. And right now we're dealing with a time when externally there is incredible crisis, incredible chaos, and a lot of fear. It's external to us, Hardeep. Yeah. जब भी हम बिजनेस करेंगे, कुछ भी बिजनेस करते हैं तो चैलेंजेस आते हैं, प्रॉब्लम्स आएंगी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारे दिमाग से अपने आप अंदर की उठती हैं. डर होता है, कुछ डाउट्स होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं और कुछ प्रॉब्लम जो हैं वो बाहर से आती हैं, बाहर के वर्ल्ड से आती हैं. जिस जो जैसे इस टाइम अभी डर का माहौल है, कुछ एंग्जाइटी है, क्या हो रहा है, ये कोरोना कैसे चलेगा, उसकी वजह से हम कुछ अंदर से घबराए हुए हैं. इन सब चीज एक चैलेंज है जिसको हम फेस कर रहे हैं. यस माजी, थैंक यू डियर. देयर्स अ सेइंग दैट गोज, ऑब्स्टिकल्स आर द थिंग्स यू सी व्हेन यू टेक योर आई ऑफ द गोल. व्हेन योर आई इज फिक्स्ड ऑन द गोल देन यू डोंट सी द ऑब्स्टिकल्स in between because you're looking above the obstacles. Hardeep. Yeah. कहावत है कि अगर हम obstacles को देखते हैं तो हमें नजर आती हैं, जब उनकी तरफ ध्यान करते हैं तो वही नजर आएंगी, लेकिन अगर उनके पार ऊपर जो हमारा गोल है, जो मंजिल है, अगर हमारा ध्यान वहां रहेगा तो इन बिटवीन जो obstacles हैं, जो भी रुकावटें हैं, जो भी problems हैं, वो हमें नजर नहीं आएंगी क्योंकि हमारी नजर उसके बहुत ऊपर अपनी डेस्टिनेशन या अपने गोल के ऊपर है. यस मार्ज, थैंक यू डियर. इन एनी सिचुएशन देयर इज ओनली सो मच दैट यू कैन एक्चुअली कंट्रोल. इफ यू थिंक अबाउट द सिचुएशन एज इट इज राइट नाउ इन इंडिया, यू कांट कंट्रोल वेरी मच ऑफ इट, बट यू कैन डिसाइड बाय कीपिंग योर आई ऑन योर गोल. यू कैन डिसाइड to be a part of the solution rather than a part of the problem. ऐसी problems होती हैं जो हमारे control में नहीं है, जिनके ऊपर हम कुछ नहीं कर सकते. जैसे आजकल के हालात हैं हमारे आस तरफ जो हो रहा है वो हमारे बस से बाहर है, वो हमारे कहने से या करने से ठीक नहीं होगा, लेकिन हम उसको लेके अगर अपने आप को निराशा में ले जाएंगे तो वो ठीक नहीं है. अगर हम अपने आप को अपने गोल की तरफ ध्यान रखेंगे तो हम इस जो प्रॉब्लम्स हैं, जो ये इस टाइम मुश्किलें हैं, उसका हल निकाल सकते हैं, उसको आगे बढ़ सकते हैं. यस मैम. सो द वेरी फर्स्ट थिंग दैट आई डू व्हेन आई एम फेस्ड विद अ क्राइसिस और अ चैलेंज, व्हेदर इट इज इंटरनल और एक्सटर्नल, द फर्स्ट थिंग आई डू इज गेट माय माइंड राइट, माइंडसेट. माँ जी बोलती कि मेरे को अगर ऐसी मुश्किलें आती हैं, चाहे वो हमारे इंटरनल हो, मेरे अंदर से कोई दिमागी है या बाहर के कोई चैलेंजेस आते हैं, उस टाइम मैं सिर्फ अपनी एक ही तरफ ध्यान रखती हूँ, अपना उसकी तरफ रखती हूँ कि मेरा मकसद क्या है, क्या है, उसकी तरफ ज्यादा ध्यान देती हूँ कि कैसे होगा. यू कैन नॉट बिकम अ सॉल्यूशन टू द प्रॉब्लम व्हेन योर माइंड इज ऑब्सेस्ड विद द प्रॉब्लम. द वेरी फर्स्ट थिंग आई डिड व्हेन कोविड हिट in March of 2020 is I unplugged from the media. I did not listen to the news. I did not let them keep piling all the negativity on me. That doesn't mean that I'm burying my head in the sand. I know there's a problem. I'm going to be cautious. I'm going to help people, but I'm not going to let the media control how I think by listening to it all day and all night and getting more scared and more upset, right, Hardeep? अगर आप problems की तरफ ध्यान देंगे, दिन रात उन्हीं को सुनेंगे तो आप solution नहीं निकाल पाएंगे. आप अगर solution की तरफ ध्यान रहेंगे तो कोई ना कोई हल निकल सकता है,
जैसे मां जी बोलती कि मैं मीडिया की बातों पे नहीं आई मार्च में जब वो यहाँ आई थी, तो इनको भी बहुत सारी नेगेटिव थी कि ये होगा वो होगा, लेकिन उन्होंने उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया और सोचा पूरी प्रिकॉशंस लेके आगे बढ़ती रही कि मेरे को लोगों को हेल्प करनी है, और वो पूरा मार्च के अंदर यहाँ हमारे पास आई थी और उस टाइम भी कोविड था, लेकिन उन्होंने ऑड्स को देख उसके नहीं देखा, सिर्फ प्रिकॉशंस ली और तरीके से वो पूरा सब जगह मिलके गई हैं यहाँ से। यस मां जी। सो बाय अनप्लगिंग फ्रॉम द मीडिया यू कैन स्टैंड ऑन हायर ग्राउंड एंड दैट्स वेयर यू वांट टू बी थ्रू दिस क्राइसिस। यू वांट टू बी ऑन higher ground. So getting your mind right is the very first part of navigating crisis. Pehla solution wo bata rahi hain ki media se thoda dur ho jaiye, ye tv wagera kam dekhiye kyunki wahin se sari negativity bahut zyada aati hai, kyunki choti si baat ko wahan bahut badha chada ke bhi bataya jata hai aur hum bar bar sunenge to hamare andar wo negativity ghar karti. To sabse pehla hai ye hai ki media se thoda dur hatiye, क्योंकि आप जो कुछ हो रहा है उसका आपके ऊपर आप उसके ऊपर आपका कोई कंट्रोल नहीं है, आपका अपने ऊपर कंट्रोल है। आप उसको छोड़िए, आप अपनी सेफ्टी देखते हुए सिर्फ ध्यान दीजिए जो आपको ऊपर उठना है, उन बातों के ऊपर ध्यान दीजिए। यस, थैंक यू। सो आई एम गोइंग टू रीड यू अ क्वोट बाय नेपोलियन हिल एंड दिस क्वोट ऑलवेज हेल्प्स मी हैव फेथ दैट we are not abandoned, that God is always with us, that there is always a benefit within our challenges. Maybe say that part, Hardeep, and then I'll read the quote. Yeah, एक कोई quote बता रही है Napoleon की तरफ से कि आप ये मत छोड़िए कि आपको किसी ने छोड़ दिया है, आप abandoned हो गए, आपको कोई ध्यान नहीं रखता। God is always with us, जो परमात्मा है ऊपर वाला है वो हमारा ध्यान रखेगा और हमें इस मुश्किल से निकालेगा। फेथ होना चाहिए। Here's the quote. Napoleon Hill says, every adversity, every failure, every heartache carries within it the seed of an equal or greater benefit. Hardeep. जो कोई भी मुश्किल आए, कोई भी चैलेंजेस आते हैं, उनके अंदर मुश्किलों के साथ साथ एक ऐसी चीज का बीज होता है जो सफलता का बीज है, जो आपको ऊपर उठा सकता है, और एक छोटा सा बीज भी कल को एक बड़ा वृक्ष बनता है, आप सब जानते ही हैं। तो उसके अंदर वो कुछ ना कुछ होप का बीज जरूर होता है ऐसे चैलेंजेस में। So if you really believe that, that changes everything. That enables your mind to grasp onto positive things rather than negative things. This statement is saying that within the adversity, within the failure, within the crisis, within is the opportunity. Huge. अगर आपका इसके ऊपर विश्वास है कि भरोसा है कि ये सब ठीक है, तो वाकई ऐसी मुश्किलों में, ऐसे बुरे टाइम में, ऐसे फेलियर्स में जहां हम कामयाब नहीं होते हैं, होप की ताजा किरण, जो कुछ भी क्या आशा की किरण है, वो होती है, वो बीज होता है जो आपको आगे ले जा सकता है। सिर्फ आपको उसको ढूंढना है, उसके ऊपर ध्यान देना है कि कैसे हम इस मुश्किल को आगे को अपने हक में यूज करते हुए आगे जा सकते हैं। Yes, ma'am. So when you choose to believe that even within the worst crisis there is an opportunity, when you choose to believe that, you're now standing on higher ground and you can help lift people up to a positive mindset. जब आप बिलीव कर लेंगे कि आप ऐसा कर सकते हैं कि आप इन मुश्किलों को परे के अंदर भी कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी है, तो आप ऊपर की सोचते हैं और अपने आप को उन मुश्किलों से ऊपर पाते हैं, और उसी टाइम आप ये सोच सकते हैं कि दूसरे लोगों को भी जो इस मुश्किल में फंसे हैं, जो इसी विचार में नेगेटिविटी में घुसे हैं, जिनको जरूरत है, उनको भी अपने साथ अपलिफ्ट कर सकते हैं और आप ऊपर उठ सकते हैं। यस मां। So yesterday we had an opportunity, some of us, to have a conversation with Puneet. And I was so impressed with his wisdom that right now in India,
We all need Modere more than ever before because we need something to take our mind off of the negativity, much of which we cannot control, and put our mind and our energy into something positive that can help people. We need to be positively engaged right now and unplug from the negativity. Hardeep. कल जो कॉर्पोरेट के साथ मीटिंग हुई उसके अंदर जो हमारे इंडिया के सीईओ हैं मिस्टर पुनीत मदान, उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई। उन्होंने बड़े पॉजिटिव वे में बोला कि इस टाइम इंडिया को इस हालात में मोडेर की बहुत सख्त जरूरत है, उसके प्रोडक्ट्स की जरूरत है। जो प्रॉब्लम्स हैं वो तो अभी अपने सॉल्व होती रहेंगी, लेकिन लोगों की जो हेल्थ है, जो लोगों को इसी की जरूरत है, उसके बारे में अगर हम उनको बताते हैं तो एक तो हम उसमें बिजी हो जाएंगे, हमारा जो मन है वो पॉजिटिव रहेगा और उससे नेगेटिविटी कम होगी, हम भी हेल्दी रहेंगे और दूसरों को भी हेल्दी रखने में मदद करेंगे। कम से कम इसकी इंफॉर्मेशन लोगों को देते रहें। यस मार्क, माय फ्रेंड्स, व्हाट आई हैव लर्नड, माय नंबर वन लेसन ओवर एंड ओवर अगेन फॉर 32 इयर्स इन दिस बिजनेस इज दैट द सॉल्यूशन फॉर ऑल बिजनेस प्रॉब्लम्स is action, activity, reaching out to people. Action is the number one solution for everything. मैं जी बोलती हूँ मेरे 32 साल के इस networking career में सभी चीजों का एक ही solution है। जब भी problems आए हैं, जब भी कोई failures आए हैं, जब भी कोई obstacles आए हैं, कि उसका है action। आप action लीजिए, आप करते रहिए जो करना है और उसको बढ़ा दीजिए। जहाँ आप पहले दो लोगों से बात करते थे, चार लोगों से बात करना शुरू करिए। सिर्फ बताना है और कुछ नहीं, जबरदस्ती कुछ नहीं है, लेकिन एक्शन, लोगों को इसकी नॉलेज दीजिए कि क्या क्या चीज उनकी जिंदगी में आ गई है, आने वाली है, जो आ सकती है। यस मार्क, सो द रीजन दैट एक्शन इज सच एन इनक्रेडिबल सॉल्यूशन इज बिकॉज व्हेन यू आर इन एक्शन यू आर सेंडिंग अ मैसेज टू द यूनिवर्स दैट यू आर विलिंग टू डू व्हाट इट टेक्स टू गो आफ्टर योर ड्रीम्स एंड योर गोल्स। Hardeep? Yeah. जब आप एक्शन में आ जाते हैं तो आप एक यूनिवर्स को, जो हमारी कुदरत है, जो हमारी प्रकृति है, उसको एक मैसेज दे रहे हैं कि भाई जो हो रहा है तो हो रहा है, लेकिन मैं रुकने वाला नहीं हूँ। मैंने मैंने मतलब ठान लिया है कि मैं अपनी मंजिल तक पहुंचूंगा, मैं अपना काम करता रहूंगा। ये एक मैसेज है कुदरत के लिए और नेचर उसमें आपकी हेल्प करती है। Yes, Thank you, Hardeep. You're so good. So when you're in action, you are gaining new skills, you're building your own belief, you're advancing your business. The answer to all business problems is business solution. When I'm actively going after my business, good things are happening. Hardeep. Yeah. अगर जब आप action में होते हैं तो आप नए नए skills सीखते हैं, नए नए कैसे लोगों से बात करते हैं, आपका नया experience होता है और ये बिजनेस में आपको आगे बढ़ने में मदद करता है। क्योंकि इस टाइम में बहुत चीज, जब बातें हम करेंगे बहुत कुछ सीखेंगे भी, और सीखने के बाद एक्शन में और ज्यादा आगे हम बढ़िया रिजल्ट ला सकते हैं, जो मार्जी खुद भी ऐसा करती रही है। यस मैम, सो जिम रोन मेड अ स्टेटमेंट दैट इज वेरी वेरी ग्रेट बिजनेस स्टेटमेंट। ही सेज, क्वोट, व्हाट आई लैक इन स्किल I make up in numbers. What I lack in skill, I make up in numbers. Hardeep? Jim Rohn, एक बहुत बड़े, you can say एक economist हुए हैं, उन्होंने एक quote किया, उन्होंने एक कहा है कि अगर आप में skills की कमी है, यानी कि आप में कला नहीं है या कुछ ऐसी चीजें नहीं है, उसका आप जो पूर्ति कर सकते हैं अपनी मेहनत से। अगर स्किल्स नहीं है तो मेहनत कर सकते हैं, लेबर कर सकते हैं, उससे आप अपनी आगे बढ़ सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको हर कुछ आता हो, आप नया सीख सकते हैं, थोड़ी थोड़ी मेहनत ज्यादा कर सकते हैं और आपको वही रिजल्ट मिल सकते हैं। यस मैम, सो लेट्स से दैट वी हैव टू डिफरेंट पीपल। दिस पर्सन डजंट हैव वेरी मच स्किल, दे आर वेरी हार्ड वर्किंग, बट दे हैव अ ड्रीम। दिस पर्सन who is not that good at the business, decided they want to get to the top. And so they made a decision that they were going to talk to 20 people every day, right? Compared
to maybe this person, maybe they're beautiful and handsome and they're skilled, but they're only talking to one person a day. Which one is going to be more successful? Person number one or person number two? Person number one, because they have the numbers, the activity, they will win every time by consistency. Hardeep. माजी एक एग्जांपल दे रही हैं, अगर दो लोग हैं, एक में स्किल्स हैं, एक को सब कुछ आता है, कैसे बोलना, कैसे प्रेजेंटेशन देनी, उसको पूरी नॉलेज है, और दूसरा जो है उसको पूरी नॉलेज नहीं है, लेकिन मन में डिटर्मिनेशन है कि मैंने कुछ बनना है, मैंने आगे बढ़ना है, तो पूरी मेहनत के साथ इनमें 20 लोगों से बात करता है और उनको बताता है, और दूसरा पर्सन जो बहुत सब कुछ जानता है तो एक या दो लोगों से बात करता है. तो आप क्या समझते हैं कौन सक्सेसफुल होगा? ऑफकोर्स पहला वाला, क्योंकि लॉ ऑफ एवरेज, आप उसने बहुत ज्यादा लोगों से बात करी, उसमें से ज्यादा लोग आपके सामने आएंगे. उसने सिर्फ एक या दो लोगों से बात करी तो हो सकता है उसे एक भी उसके साथ नहीं जुड़े. तो मेहनत इज मोर इम्पोर्टेंट देन आपका हुनर. सो लेट मी शेयर विद यू, as we all know, it's because of the amazing Mr. Kingsley Innes that we are all here together. Let me share the story behind that. Now, Kingsley and I have known each other for a very long time. We've been family. He's been a part. We've done business activities together. And in November, this last year, November of 2020, I was in a seminar and Eric Worre, who was leading the seminar, gave us a challenge. Hardeep, let me pass that to you before I get too far in the story. Yeah. Marji bata rahi hai ki hum aapse kaise mile, Kingsley ke through kaise sabse mulaqat hui, sabse pehle janna zaruri hai ki kya baat hui thi. To Kingsley inke purane janne wale hain, inki samjh lijiye ki family friend hain. वो इनको एक कॉन्फ्रेंस में मिले और वहां क्या हुआ उसके बारे में अभी बताएंगी माजी. यस माजी. सो ही वाज एनकरेजिंग अस टू टेक मैसिव एक्शन टू मेक अ ग्रेट बिग गोल बिकॉज़ वी ऑल नो दैट एक्शन विल विन एवरी टाइम. सो व्हाट ही सेड इज इफ यू वांट टू सी योर बिजनेस जस्ट एक्सप्लोड दिस मंथ, make a commitment to talk to 100 new people. If you want to see it grow huge, make a commitment to talk to 250 people. If you want to go gorilla, make a decision to talk to 1,000 people. As I heard this, I made the decision in November, early November, that in the month of November, I was going to talk to 1,000 people. Hardeep. ये नवंबर की बात है, जो इनके मेंटर हैं, जो अपलाइन थे, जहाँ जो भी कंपनी के सीनियर थे, उन्होंने इनको बताया कि अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो इस महीने में कम से कम 100 लोगों से बात करो. अगर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो चाहते हैं, पूरी कमिटमेंट है, तो 250 लोगों से बात करो. लेकिन आप अगर एकदम एक्सप्लोर करना चाहते हैं, हाइएस्ट अचीव करना चाहते हैं, तो कम से कम 1,000 लोगों से 1,000 लोगों तक आप पहुँचो. तो मार्जी ने तब डिसाइड किया मिड ऑफ नवंबर कि मैं 1,000 लोगों तक इस महीने में पहुंचूंगी. Yes, Marjorie. So keep in mind that I have been doing this business for 32 years. And so I know when I want to create a burst in my business that I need a burst of activity. And so I started making my list and I began reaching out to people. And as with each new reach out, I felt more confident. I could feel my spirit becoming stronger. I was more bold in the way that I spoke to people. And so as I reached out to my dear, dear, dear friend, Kingsley, and said, Kingsley, it's time, my friend. What we're about to do in India is going to change the world. When I reached out to him, I had boldness in my spirit and it matched his heart and his spirit. And he said, let's go. Hardeep. Yeah. माँ जी ने तभी उसी टाइम अपने एक्टिविटी में आ गई. उन्होंने पूरी लिस्ट बनाई, बना दोबारा से लिस्ट बनाई और एक एक लोग को कॉन्टेक्ट करना शुरू किया.
और इस लिस्ट के बीच में ही किंग्सले का नाम भी था। इन्होंने उसको अप्रोच किया और उसको भी अपने इरादे बताए कि मैं ये करना चाहती हूँ, अभी इंडिया खुलने वाला है तो क्यों ना हम वहाँ पे कुछ और करें। और किंग्सले को भी वो बात बहुत अच्छी लगी, उनके भी वो दिल को लगी बात कि यस हम एक बहुत बड़ा कर सकते हैं। उसने भी इनका साथ दिया कि लेट्स गो, हम अभी करते हैं, जरूर करेंगे इसके बारे में। यस, नाउ रिमेंबर माय फ्रेंड्स दैट माय ओरिजिनल इंटेंशन वाज टू हैव 1000 कन्वर्सेशंस। He who has the most conversations wins. And in November of 2020, I was going to have 1,000 conversations. That was my goal. Guess what? By the time I got to about 170, my business was already exploding and I didn't have to do any more conversations. जो इन्होंने इरादा बनाया था कि 1000 लोगों से बात करेंगी, जरूर करेंगी नवंबर में, इन्होंने शुरुआत कर दी थी, लेकिन 170 लोगों तक पहुंचते ही इनका बिजनेस एकदम बढ़ गया, एकदम एक्सप्लोड हो गया, हाईएस्ट रेंज पहुंच गया कि इनको और कुछ करने की जरूरत नहीं थी। यस मैम। सो माय फ्रेंड्स, देयर आर 3 स्टेप्स टू दिस प्रोसेस ऑफ नेविगेटिंग ट्रबल्ड टाइम्स, ऑफ टर्निंग क्राइसिस इनटू अपॉर्चुनिटी, एंड दोस 3 स्टेप्स टू रिव्यू। नंबर 1 इज माइंडसेट. Get your mind right. Make sure you're on higher ground. You can't lift someone up if you're not on higher ground. Unplug from the media. Get your mind right is number 1. Number 2 is action. Create a burst of action. Hardeep. Yeah. तो उसके उन्होंने मतलब 3 पॉइंट बता रहे हैं कि क्या करना चाहिए जो उन्होंने किए एक्टिविटी के, कि कैसे हम आगे बढ़ेंगे। पहला, अपने माइंड को एकदम सेट करो, नेगेटिविटी से दूर करो, मीडिया से दूर करोगे तो काफी कुछ आपका जो नेगेटिव खत्म हो जाएगी। और सेकंड स्टेप इज एक्शन मोड में आ जाओ कि करना है, उसको सोचते नहीं रहना है, स्टार्ट करना है, करना है और करने के बाद ही काम होगा। थर्ड स्टेप अभी दोबारा बताएंगे। यस मार जी। द थर्ड स्टेप इज गोइंग टू बी सर्विस एंड वी विल कम बैक टू दैट इन अ मिनट बिकॉज आई वांट टू टॉक अबाउट अ चैलेंज that I'm going to issue to you and to see if you want to accept a challenge of conversations for the month of May. तीसरा स्टेप वो अभी बाद में बताएंगी, लेकिन तब अभी आपसे आपको एक चैलेंज देना चाहती है, आपसे एक कमिटमेंट लेना चाहती हैं कि आप मई में कितने लोगों से बात करेंगे, कितना कैसे करेंगे, उसके बारे में बात करेंगी, फिर थर्ड जो एक्शन प्लान है वो बताएंगी। यस मार्टी। So my friends, now is the most perfect time that has ever existed for you to reach out to everyone you know to see how they're doing, right? Number 3, service. Right now, you can warm up more relationships because you have a reason to reach out. You have a reason with the disasters and with COVID, you have a reason to reach out to everyone and say, how are you? Is your family okay? Are you together? How is your health? How are you doing? You can reach out to hundreds and hundreds of people. Hardeep? Yeah. अभी जैसे पहले भी एक ट्रेनिंग में बात हो चुकी है कि अभी टाइम है कि फैमिली चिट चैट करने का, रीजन है आपको कॉल करने का कि आप बेकार रीजन, क्योंकि हाल चाल पूछ सकते हैं, सभी मुश्किल टाइम है, बीमारी का टाइम है, कोविड का टाइम है, सो आप सबको पूछिए, फैमिली का हाल पूछिए, अपना बताइए, तो क्या एक वार्म अप हो जाएगा, आपको एक कन्वर्सेशन करने का मौका मिलेगा और इन बिटवीन आप अपनी बात भी लेटर ऑन कर सकते हैं। लेकिन एक जिसको वो बोलते हैं ना रिलेशनशिप आपका दोबारा से क्रिएट हो जाएगा, आपका एक नया सर्कल आपके पास बन जाएगा जिनसे आप लेटर ऑन मॉडेर की बात कर सकते हैं। What if we all accepted a challenge right now that for the rest of the month of May, every single day, you will reach out to 25 people? 25 people. सिर्फ ज्यादा नहीं, आप डेली देखो, आप अभी घर पे हैं, टाइम है, सब कुछ है और आपको करना है कुछ, तो उसके लिए बोलते हैं कि कम से कम 25 लोगों से, 25 people. 25 लोगों से जरूर दिन में हेलो हाय कीजिए, उनसे बात करिए फोन के और जहाँ जूम पे मीटिंग पे वीडियो कॉल कैसे भी कर सकते हैं, जरूर 25 लोगों से बात कीजिए। यस मैम। एंड हियर एंड द रीजन दैट यू विल बी रीचिंग आउट
is to see how they're doing, to check up on them. And let me give you some verbiage. Let's say that I was going to call Rajneesh, my dear friend in Chandigarh. And I might say, Rajneesh, it's Margie. How are you, my friend? Hey, I have a business idea I want to share with you. But first off, you've been on my mind and heart. How are you? How's your family? How are you holding up in these times of COVID? Right? So let me break down what I just did in that conversation. First of all, I do want to be able to talk to Rajneesh about business. So I introduced that first. But the most important thing is that I want to know how my dear friend in Chandigarh is doing. So I'll repeat it once again and then we'll go to Hardeep. Hi, Rajneesh, how are you doing? This is Margie. Oh, my dear friend, I've got a business idea that I'm really excited to share with you. But first of all, how are you and how's your family? Hardeep? मानजी एक एग्जांपल देके बोल रही है अगर आप किसी से बात करते हैं जैसे इन्होंने अगर रजनीश से बात करनी हुई तो कैसे करेंगी इनको बोलेंगी फोन करेंगी हेलो रजनीश आप कैसे हैं मैं मार्जी बोल रही हूँ और मेरे पास एक स्पेशल कुछ बिजनेस आइडिया आया है जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ लेकिन उससे पहले उसको छोड़ो पहले आप अपना हाल बताओ आप कैसे हो हाउ आर यू फीलिंग आपकी फैमिली कैसी है और एनीथिंग न्यू कैसे चल रहा क्या चल रहा है ऐसे उनसे हालचाल पूछेंगी देना बिजनेस का है लेकिन वो एक शुरू में एक हिंट दे दिया कि आपने डिस्कस करना है लेकिन वैसे आप उसका पूरा हाल चाल पूछ रही हैं कि क्या आपका हाल है इस कोविड के टाइम में आपको कैसा लग रहा है फैमिली में सब ठीक है कि नहीं है यू आर शोइंग योर कंसर्न आप अपना कंसर्न उनको बता रही हैं यस मां जी यस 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 सो गुड सो गुड सो आई हैव वन ऑफ माय टीम मेंबर्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स हु क्रिएटेड अ लिटिल मैसेज इन एडिशन to calling people to see how they're doing and prefacing it with, I have a business idea I'd like to share, but first of all, how are you? Then also she created a little message and she texted this additionally to another 25 people every day. The message said, my dear, I'm checking in on you. I know there's so many challenges and difficulty in the world right now. I want to send a message of love and hope. I hope you and your family are doing well. How are you holding up? So she sent that message out to people that she hadn't spoken with in a very long time. And they responded by saying, oh my heavens, thank you for this bright message. Thank you for thinking of me. So it opened up conversations just with a text. Hardeep? Yeah. इन्होंने अपने किसी के एग्जाम्पल दे रही हैं अपने यूएसए में इनकी कोई फ्रेंड है उन्होंने मैसेज के ऊपर ये काम शुरू किया है कि अपने जितने भी जानने वाले हैं उनको एक मैसेज बना के भेज रही हैं कि आप कैसे हैं मेरे को आपकी याद आई इस मुश्किल हालात में क्या हाउ यू आर होल्डिंग अप आप कैसे अपने आप को चला रहे हैं कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं है और मेरे को जरूर जवाब दीजिए कि आप कैसे इस टाइम में अपने आप का काम चला रहे हैं तो एक कन्वर्सेशन का स्टार्ट हो गई और दूसरे लोग भी खुश हुए और उनको वो जवाब देंगे कि वी आर हैप्पी कि आपने हमरे को याद किया और ऐसे वक्त में याद किया वो भी आपको वापस आपको जवाब देंगे और आपका एक कन्वर्सेशन का रास्ता खुल गया यस मां जी सो माय ग्रेट ग्रैंडमदर वाज एन इमिग्रेंट इनटू द यूनाइटेड स्टेट्स शी वाज एन इमिग्रेंट फ्रॉम जर्मनी एंड शी हैड अ वेरी वेरी गुड हार्ट शी हैड अ स्टेटमेंट दैट सेड When I feel sick, I bake a cake for my neighbor. When I feel sick, I bake a cake for my neighbor. She would always go to service, even when things were tough for her. Hardeep. Yeah, ये अपनी परदादी की एग्जांपल दे रही हैं कि वो इमिग्रेंट थी अमेरिका में. लेकिन उनका बता रही है कि जब वो बीमार होती थी जब फीलिंग ठीक फील नहीं करती थी तो वो एक केक बेक करती थी पड़ोसी के लिए उनके लिए केक बनाती थी और उनको जाके सर्व करती थी चाहे वो खुद अच्छा फील नहीं कर रही हैं लेकिन उनको जाके वो केक देती थी उसका रीजन क्या था अभी मां जी एक्सप्लेन करेंगी यस मां जी
So my friends, Maya Angelou has a statement that says, people will forget your words, they'll forget what you said, but they will never forget how you made them feel. Hardeep. So वो कह रही है कि लोग ये याद रखेंगे कि आपने इस मुश्किल टाइम पे भी आप उनको याद रखते हैं और उनकी हेल्प के लिए जो उनको उनको खुशी देने के लिए आप सामने आते हैं. People will remember these things. They will याद रखेंगे. Yes, yes, yes. And so if we make a commitment, each one of us, to have 25 conversations a day right now, and that could be a text conversation, that could be a phone conversation, however you want it to be. But if you set a goal, can you imagine how many people's lives you will bless, lighten their heart, lift their spirit, let them know that you care, and also open the door for a bigger conversation about the business. तो मांजी करिए, लेट्स मेक ए चैलेंज या एक अपना कल के लिए आपका होमवर्क कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए मई महीने का, कि हम डेली हमने 25 लोगों को चाहे फोन पे चाहे मैसेज भेज के ये सब जताना है कि आप उनकी केयर कर रहे हैं, आप उनके बारे में जानना चाहते हैं, आपको उनका फिक्र है, और उससे आपका एक कन्वर्सेशन का रास्ता खुल जाएगा. इसको आप जरूर स्टार्ट कीजिए, फिर देखिए उसके रिजल्ट क्या आते हैं. यस मैम. And so you can always come back to the conversation. I can then, let's just say that I was talking to Satish Shetty, and I'm saying to Satish, I hope everything's going okay. Hey, when the time's right, I've got a business idea I want to share with you. I've really found something that's helping me get back on my feet. It might be a fit for you too, but first of all, how are you doing, right? So now I can always circle back in a few days. I can reach back out to Satish and say, hey, Satish, and, you know, after we've been communicating a little bit, remember I said that I have a business idea I wanted to share with you? Are you open to taking a look at what I've found that's helping me get back on my feet? Hardeep. तो एक दूसरी एग्जांपल दे रही है कि मानो मैं सतीश से बात करती हूँ, सेम चीज जैसे उन्होंने रजनीश जी के साथ करी थी कि मेरे पास एक बिजनेस आइडिया है, लेकिन वो बाद में शेयर करेंगे, पहले आप अपना हाल चाल बताओ, फैमिली का कैसे है. सारा पूछने के बाद एक आध दिन छोड़ के वो वापस अपना वही आइडिया रिपीट कर सकती है कि तेरे को याद होगा मैंने ये बात करी थी कि मेरे पास एक बिजनेस आइडिया है, अगर आप ठीक टाइम समझो तो हम शेयर कर सकते हैं, क्योंकि बिजनेस आइडिया मेरे को बहुत अच्छा लगा है और मेरे को उसका बहुत लगता है कि बहुत सारा फायदा होगा. तो आर यू रेडी टू लिसन, आप उसको सुनने के लिए तैयार हो, तो उस टाइम आप शेयर कर सकते हो, क्योंकि अब आपके पास बातें करने का एक बहाना हो गया है डिफरेंट कन्वर्सेशन करने के लिए. यस मार्ट. थैंक्स हरदीप. एंड सो माय फ्रेंड्स, टू काइंड ऑफ रैप दिस अप, द स्टेप्स आर नेविगेटिंग एनी चैलेंजेस इज नंबर 1, गेट योर ओन माइंड राइट. हरदीप. या पहला सबसे पहले अपने आप दिमाग को, अपने माइंड को वो फिक्स कीजिए, उसको ठीक लगाइए, ऊपर उठाइए आजकल के ये नेगेटिविटी से. यस. सेकंड. एंड नंबर 2 इज एक्शन. गेट इनटू एक्शन. इट सेंड्स अ पॉजिटिव मैसेज टू द यूनिवर्स दैट यू आर गोइंग आफ्टर इट. एक्शन सॉल्व्स एवरीथिंग. दूसरा स्टेप, आप एक्शन में आ जाइए, एक्शन मोड में आ जाइए. एक्शन मोड क्या है वो बता दिया उन्होंने, लोगों को मैसेज कीजिए, लोगों को फोन कीजिए, और ये नेचर को भी एक संदेश है कि आप एक्शन में आ गए हैं, तो जब आप कुछ करना चाहते हैं तो नेचर उसमें हेल्प करती है. यू विल गेट हेल्प आल्सो. यस माजी. एवरी सिंगल टाइम दैट आई हैव सीन अ बिग बर्स्ट इन माय बिजनेस, इट्स बिकॉज आई मेड अ डिसीजन टू हैव अ बर्स्ट ऑफ एक्टिविटी. एंड सो आई एम चैलेंजिंग एवरी वन ऑफ यू, रेज योर हैंड इफ मे बी यू कैन एक्सेप्ट माय चैलेंज. 25 कन्वर्सेशंस अ डे, रेज योर हैंड. 25 कन्वर्सेशंस अ डे, दिस इज गोइंग टू चेंज योर लाइफ, योर बिजनेस. यू विल बिकम अ मैसेंजर ऑफ होप एंड लाइट टू द पीपल अराउंड यू. वंडरफुल. ओके. या थैंक यू. आई एम सीइंग ऑल दोस हैंड्स अप. या. So that's my challenge. That's number 2. Number 3 is service. Hardeep. Yeah. Marji, aapse promise le rahi hain. Aap bol rahi hain ki aap haath upar karke bataiye ki aapne unka jo challenge hai usse vikar kiya hai. Ab kal se 25 logon se baat karenge, message bhejenge aur is action mode mein aa jayenge aur definitely ye aapko aage leke jayega. Ye action jo abhi shuruaat kar rahe hain bahut aage leke jayega. Isko karke dekhiye. तो अभी उसके बाद ये तीसरा स्टेप बताएंगी. तो आर यू रेडी?
सब लोग चैलेंज स्वीकार करते हैं? यस यस I promise you that this action will give you a burst in your business. It'll also feel so good in your heart because you're reaching out to people. Right now is a very special time. When people have angst, their hearts are more open. You have a reason to reach out to hundreds and hundreds of people. You have a reason to see how they're doing, right? Perfect timing. All right, yeah. मुश्किल टाइम में लोग ज्यादा अपना दिल खोलते हैं, उनको क्या क्या प्रॉब्लम आ रही हैं वो ज्यादा आपके साथ डिस्कस करेंगे, और आप सैकड़े लोगों के साथ इस मुश्किल टाइम में रीच आउट कर सकते हैं जिनके साथ कभी बात भी नहीं करी है, कभी होता भी नहीं, वैसे बात करेंगे तो सेल्फिश लगता है, लेकिन इस माहौल में आप उनको कॉल कर सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, वो भी अच्छा फील करेंगे, वो भी अपनी दिल की बात आपसे करेंगे, और ये एक बहुत बहुत बड़ा पुश होगा आपके लिए आगे जाने के लिए. Yes, Bobby. Perfect, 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 my friends. I hope this has been helpful to you today. Sanjeev, I will pass back to you. Once again, the three steps, mindset. Get your mindset right. Get into action. Create a burst of action. And number three, stay in service. Open your heart. Stay in service. Hardeep, one last translation. And then back to you, Sanjeev. Summarize, फिर दोबारा से कर रही हैं कि तीन ले लीजिए. पहले अपना माइंडसेट कर लीजिए, मेरे को करना है, मेरे को ये नेगेटिविटी नहीं जाननी है, मेरे को पॉजिटिव रहना है, और एक्शन मोड में आ जाइए कि मेरे लिस्ट बनाइए, उसको सब कुछ करिए, और तीसरी चीज लोगों को रीच आउट करिए, उनके साथ अपने दिल खोलिए और उनके दिल की बात सुनिए. तो इसी पे वो अभी ये उनका आज का लेक्चर था. आगे संजीव जी इसको और एक्सप्लेन कुछ मेरे से रह गया हो तो करेंगे, क्योंकि वो भी हमारे गुरु हैं. जी संजीव जी. थैंक यू वेरी मच महार जी एंड हरदीप जी. दिस वाज अ वंडरफुल सेशन. ओह माय गॉड. आई थिंक हम में से सबको आज इन शब्दों की, इन विचारों की बहुत सख्त ज़रूरत है. वॉट एवर मार्जी हैज शेयर्ड विद अस टुडे एज हर माइंड. हम लोग जिस भी क्राइसिस से गुजर रहे हैं, लेकिन ये सब जीवन के साथ साथ है. वी हैव एन ऑब्जेक्टिव सेट इन अवर लाइव्स and we have to live too. When we live with each day, we have to move on. Humko roz progress karna hai. We cannot go back. Whatever has happened has happened. Now is the time to show your mettle. Dhairya dikhaiye, shraddha dikhaiye, vishwas dikhaiye, apne aap mein dikhaiye. आपके पास जो अपॉर्चुनिटी है इसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, इसके अंदर दिखाइए. 32 साल पुरानी कंपनी है. मार्जी इज बीइंग पेड मंथ आफ्टर मंथ फॉर लास्ट 30 इयर्स. इवन इन दिस पैंडेमिक कंपनी ओपन द बिजनेस ऑलमोस्ट इन द पीक ऑफ पैंडेमिक इन इंडिया. द टीम इज एब्सोल्युटली अमेजिंग. Of course, there are challenges. When we live, we have challenges every day. We have challenges with the water supply. We have challenges with the electricity supply. We have challenges with the nutraceuticals, nutrition in our body. We have challenges with our health. We have challenges with the income. We have challenges with our colleagues, with the friends, with the spouse, with the children. There are all kind of challenges, but most important is what Marji has said. First, set a belief in yourself and decide to act. The most dirty letter in English language is just two letter word. D and O. Do. That is action. Unless you do, you will not get. Unless you act, you will not get. Result aayega, lekin result kuch karne se aayega. Aur kya karna hai? We don't need to develop a new wheel of fortune. There is a cycle of success established. Hamare saath leaders hain, hamare saath, hum mein se har ek vyakti ek leader hai.
each of us leads our families so successfully, we only need to apply the same principles. Until a mother cooks, the family will not get food. She is in the action. All the time, 24/7, she is in the action. I saw a small video wherein somebody in Europe was interviewing people online, and the job profile was 24/7 work, no salary, no rest, you will always have to stand. And that video was in reference to the Mother's Day. That is what a mother does. She's always in action. Hamare paas bhi ek mother-like personality hai. Marji has adopted all of us. She is no less than mother to us. Maybe I am even elder to her, but I still feel that she acts just like a mother acts. हम लोग कायरता भी करते हैं, बेवकूफी भी करते हैं. समटाइम्स वी एर, वी आर फूलिश, वी मिसबिहेव, बट वी हैव टू कम बैक ऑन लाइन. सो रीस्टैब्लिश योर बिलीफ, गेट इन टू एक्शन. यही एक आज का सार है. और जब हम अपने फोकस की तरफ ध्यान रखेंगे, व्हाट इज इन अवर माइंड, वेयर वी वांट टू बी, then what happens on the way is of no consequence. तो दोस्तों, मार्जी ने बहुत कुछ कहा है. लिटिल बिट कॉन्ट्रीब्यूशन दैट आई वॉन्टेड टू मेक इन माई ओन वर्ड्स आई हैव डन. आप सबसे ये गुजारिश है, ये प्रार्थना है, सुनिए. इन चीज़ों को आप अपनी पर्सनल लाइफ में भी उतारेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा, बिजनेस में भी होगा. समय को कोई रोक नहीं सकता. टाइम कम्स एंड गोज, बट इट लीव्स अ ट्रैक. वी विल ऑलवेज रिमेंबर इन द ईयर्स टू कम दैट वी स्टार्टेड अ बिजनेस इन ए पैंडेमिक एंड वेयर वी आर टुडे. वी विल ऑल बी वेरी प्राउड ऑफ होल्डिंग ईच अदर्स हैंड्स एंड बी where we will be from a year, two or three from today. This country will roost the world in terms of Madeira. Our products are absolutely amazing. Chote products hain, bade products hain, sab ke liye hain. To doston, dhyan dijiye. Action humne sab ne apne liye karna hai. We don't need to act for Maji. Her financial purpose in life is over. She is here just to guide us. She is just here to share her circle of success with each of us and to transmit the attributes that she bears. जो उन्होंने अपने लिए अपनी personality में development किया है वो हमारे साथ share कर रही हैं. हमारे साथ एक और हमारे ट्रेनर हैं, प्रदीप अग्रवाल जी. ही इज गॉट मोर देन अ मिलियनर फॉलोअर्स विद हिम. वो हमारे साथ हैं. हमें इन मौकों का फायदा उठाना चाहिए दोस्तों. हम सब आज साथ यहाँ आके बैठते हैं. थैंक्स टू किंग्सले, थैंक्स टू माँ जी, थैंक्स टू ईच ऑफ अस टू सेइंग यस टू ईच अदर ऑफ अस. Whether somebody is in Chandigarh, whether somebody is in Chennai, whether somebody is in Bangalore, Hyderabad, Vizag, Mumbai, it doesn't make a difference. We stand together. And not only we stand together, we will rise together. These times are here today. Samay ye aaj hai, kal nahi hoga. Samay ko koi nahi rok sakta. समय बदलेगा. रात के बाद दिन और दिन के बाद रात आती है दोस्तों. मैंने पहले भी एक बार इस मीटिंग में एक सॉन्ग का एक मुखड़ा हिंदी का सुनाया है.
रात भर का है मेहमान देरा, किसके रोके रुका है सवेरा। दोस्तों, सन विल राइज, नोबडी कैन स्टॉप, एंड दैट इज वॉट आई एम कोटिंग इन दिस सॉन्ग। आई लव दिस सॉन्ग। जब भी मेरा दिल किसी भी बात से अंडर प्रेशर होता है, सो आई रिमेंबर दिस कपलेट फ्रॉम दिस सॉन्ग। आई हैव टू शो माई मेटल, आई हैव टू शो माई स्ट्रेंथ, आई हैव टू शो माई सस्टेनेंस टू मूव ऑन। और ये मूविंग ऑन एक ही चीज से होता है, एक्शन। इफ देर इज इनएक्शन, देर इज नथिंग। Circumstances and situation will overpower you. But if you are in action, you are dynamic, you are proactive, you are making things happen. तो दोस्तों, ज्यादा समय मैं नहीं लूंगा और मेरे को आशा है आज की इतनी पावरफुल मीटिंग से, थैंक्स टू मार जी एंड थैंक्स टू हरदीप जी, हमने कुछ सीखा है। वी हैव लर्न लॉट टूडे और हम इसको अपनी जिंदगी में उतारेंगे और ये हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। जाने से पहले हम आपस में एक वादा अपना एक दूसरे के साथ है वो दोहराते हैं और आज भी दोहराएंगे और आज और ज़्यादा ताकत से, और ज़्यादा ज़ोर से दोहराएंगे। आई रिक्वेस्ट ईच ऑफ यू टू प्लीज़ अनम्यूट योर सेल्फ। आई विल गिव यू 15 सेकेंड्स टू ऑल ऑफ यू टू अनम्यूट योर सेल्फ। प्लीज़ अपने अपने माइक्रोफोन्स अनम्यूट कर लीजिए सो दैट वी कैन रिपीट our promise to each other three times. Together we rise. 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 Thank you very much, दोस्तों. Thank you very much. आप सबको शुभरात्रि. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. हम कल फिर मिलेंगे, tomorrow at the same time, the same place, for our opportunity meeting. Thank you very much. Goodbye. Shab o khair. Alvida. Maaji, you would like to say something? I was going to say, you are on fire, Sanjeev. That was a download straight from heaven. I could hear that passion in your voice. That was a gift from God through you. I can only say one thing. It was not from heavens, but direct from the heart. Yes. After meeting through you. Love you. Okay, guys. Bye, everyone. Maji, we are meeting after this. Bye.